अस्सलाम वालेकुम। डेट है जी आज 22/10/2024। मियाँ बर्ड फार्म के लिए लेके आया जी शामू प्लस बेंगम क्रॉस में चिक्स। माशाल्लाह से हेल्दी एंड एक्टिव वैरायटी आपके सामने है जी। माशाल्लाह ये एक फैंसी है, इसमें ये नहीं। माशाल्लाह से बाकी चिक्स चेक करें जी। ये थाई क्रॉस में है जी। माशाल्लाह से ये भी थाई क्रॉस में बड़े वाला। बाकी शामू प्लस बेंगम क्रॉस। माशाल्लाह से चिक्स चेक करें जी, वैरायटी चेक करें। लाजवाब चीज़, बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल प्राइस में। ये माशाल्लाह से मेल चेक करें, शामू प्लस बेंगम मेल, एज 1 मंथ से 1.5 मंथ। लेने वाले बंदे राब्ता